अस्सलामुअलैकुम। अच्छा ये देखिए पीछे हुसैन मेहरियार भाई ये काम हो रहा है पीछे माशाल्लाह से। आपने कहा था कि अपनी मदद आपके तहत ये लोग करें, तो ये सब काम कर रहे हैं पीछे। अब मस्जिद का काम शुरू हो गया। ज़ुहैर भाई और हुसैन हैदर भाई, परवेज़ भाई का मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा, और हमारी समीना बाजी जिन लोगों ने मस्जिद के लिए ताउन किया है। और इंशाल्लाह आप लोगों को ये अपडेट होती रहेगी। और स्पीकर और ये प्लंथ और ये लोग कह रहे हैं पिलर बनवा दें। अगर आप लोग पिलर की तरफ जाते हैं तो पैसा बहुत ज़्यादा खर्च होगा।